अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। आज मैं बना रही हूँ एक बहुत ही मज़ेदार सी टेस्टी रेसिपी। शाम की चाय और उसके साथ हम लोग एक मज़ेदार सा स्नैक ना बनाएं तो मज़ा नहीं आता। तो जब हस्बैंड घर आने वाले होते हैं तो मैं एक बहुत ही मज़ेदार सा टेस्टी सा चाय के साथ या तो केक बना लेती हूँ या इस टाइप की कोई विंग्स बना लिए या चिकन टेंडर पॉप्स बना लिए। इस तरह की मैं कोई ना कोई चीज़ बनाती हूँ। तो जल्दी में मैंने क्रीमी टेंडर पॉप्स बनाए हैं तो जो कि बहुत ही टेस्टी हैं, चीज़ी क्रीमी मज़ेदार से। और आप भी इसको बनाइएगा, ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी। मुझे तो ये बहुत ही टेस्टी लगी है। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम एक पैन लेंगे और पैन के अंदर हम ऑयल डालेंगे और टेंडर पॉप्स जो हैं इनको हम फ्राई कर लेते हैं। तो अभी तो मैं फ्रोज़न ले रही हूँ, वैसे मैं इसको घर में बना के आप लोगों को इसकी रेसिपी दूंगी। बहुत ईजी है। तो ये तो मेरे पास पड़े होते हैं फ्रिज में, तो मैं जल्दी से इसको साथ ही बना के फ्राई कर लेती हूँ। तो चलें जी, अब इसको जल्दी से बना लेते हैं। जितने मुझे चाहिए, जितने मतलब फैमिली के हम लोग 2-3 लोग हैं तो मुझे उतने से चाहिए, तो मैं एक बाउल बनाऊंगी। तो बहुत ही क्रीमी सा और टेस्टी सा इसको हम फ्राई कर लेते हैं। ये फ्रोज़न होते हैं तो ये थोड़े फ्राई करने पड़ते हैं। तो बहुत ही अच्छा सा जब इसका कलर आ जाएगा, अंदर से पक जाएंगे, तो फिर हम इसका ऑयल स्टेन करके तो इसको निकाल लेंगे। तो अभी मैं इसको हल्का सा फ्राई कर लूँगी, एक साइड से दूसरी साइड से, दोनों साइड से। जब 2-3 मिनट हम इसको फ्राई करेंगे और अब हम इसको निकाल लेंगे। इस तरह आप स्ट्रेनर में डाल के इसको निकाल लीजिए ताकि इसका सारा ऑयल जो है वो इसमें से स्ट्रेन हो जाए। तो अब इसको निकाल लेते हैं। उसके बाद इसको थोड़ा सा हम ठंडा करते हैं और ठंडा करने के बाद हम इसको कट करेंगे। नाइफ़ के साथ मैं इसके पीसेस कर लेती हूँ क्योंकि टेंडर पॉप्स जो होते हैं वो थोड़े से बड़े होते हैं और हमें चाहिए बाइट। हमने बाइट बनानी है तो इसलिए मैं इसके पीसेस कर लेती हूँ इस तरह से। तो ये बहुत ही टेस्टी हैं जी, बहुत ही मज़ेदार हैं। आप लोग ये भी फ्रोज़न भी ले सकते हैं और आप घर में इसको ख़ुद भी बना सकते हैं। तो इस तरह की छोटी छोटी चीज़ें जो होती हैं वो शाम की चाय के साथ बहुत ही मज़ा देती हैं। तो बच्चे भी खुश हो जाते हैं, बड़े भी खुश हो जाते हैं। अच्छा जी, अब मैंने इसको कट कर लिया, बाउल के अंदर डाल लेती हूँ। अब हमने जो इसको क्रीमी बनाने के लिए इसके अंदर जो चीज़ें डालनी है, थोड़ी सी मैं इसके लिए ले लूँगी चिली गार्लिक सॉस, वो डाल लूँगी इसके ऊपर। टमाटो केचप जो होती है, चिली सॉस वो, और उसके बाद मैं डालूँगी इसके ऊपर मायो। ये करेगी हमारे टेंडर पॉप्स को क्रीमी और क्रिस्पी। और साथ में हम डाल देंगे चीज़ जितनी आपका दिल करता है आप उतनी डाल सकते हैं इसके ऊपर। और उसके ऊपर हम थोड़े से लगा देंगे ऑलिव्स, ऑरिगेनो छिड़केंगे और रोज़मेरी है वो भी डाल दें थोड़ा सा, और साथ में ऑलिव्स डाल देते हैं और इसको हम बेक कर लेंगे 2 से 3 मिनट के लिए। जब तक चीज़ मेल्ट होगी हमने इसको बेक कर लिया है। तो ये देखें जी, माशाल्लाह से कितने शानदार से बेक हो चुके हैं। अब इसके ऊपर हम थोड़ी सी केचप के साथ गार्निशिंग करेंगे और फिर हम इसको चेक करते हैं। बहुत ही मज़ेदार से टेस्टी रेसिपी है, आप लोग इसको ज़रूर बनाइएगा। जल्दी बनने वाली, 5 से 10 मिनट लगेंगे और ये रेसिपी रेडी हो जाएगी। तो अब शाम की चाय पीते हैं और उसके साथ हम चिकन टेंडर पॉप्स जो है वो सर्व करते हैं, जो कि बहुत ही टेस्टी है। मैं आपको एक बाइट टेस्ट करके आपको बताती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।